हेलो, ये देखिए मेरा नया ब्लेस आया है। बारबी ब्लेस, ओ माय गॉड। चलो इसे ओपन करते हैं। अरे चलिए ओपन करते हैं। ये देखिए, ये है मेरे पास बर्गर, आइसक्रीम, हॉट डॉग, सैंडविच, आइसक्रीम। ये आइसक्रीम नहीं है, तो क्या है? आइसक्रीम है आइसक्रीम। ओके ओके, चलो इसे अनबॉक्स करते हैं पहला। चलो इसे ओपन करते हैं। मैं तो एक्साइटेड हो रही हूँ। चलो इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए चिपक जाता है। उनका फेस। ओके, अनबॉक्सिंग दिस इरेजर्स। ओके, अनबॉक्स। यहाँ से अंदर से होता होगा ना। हाँ, तो ये देखो हम इसका अनबॉक्स करने जा रहे हैं। चलो पहले हम स्टार्ट में बता रहे हैं तो स्टार्ट हो जाओ। चलो इसको जल्दी से ओपन करते हैं। गाइस मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, मेरे वीडियो कोई लाइक क्यों नहीं करता। तो मैं इतनी अच्छी वीडियो बनाती हूँ आपके लिए, आप मेरे वीडियो को लाइक क्यों नहीं करते। ये देखिए सैंडविच, इसके अंदर पत्ता है, गोभी। पत्ता गोभी नहीं है, वो कैबेज है। सही सही, कैबेज भी नहीं है। तो इसको खा के देखते हैं। फ्रेंड्स आप कमेंट करना ये क्या चीज़ है जो बताओ। सैंडविच में है। इस चीज़ वैसे हमें तो पता है, पर हम आपको क्यों बताएं? अब देखना तो चाहिए ना आपको पता है या नहीं। वीडियो बना रहे हैं। तो ये देखिए हॉट डॉग, इसमें है, देखिए ये क्या है, वो पत्ता गोभी नहीं है, ये क्या है ये आप कमेंट करके बताना। ये इसके ये और ये तो बताया किस है, ऊपर करके जो होते हैं ना वो है। ये तो क्या कभी जैसा लगता है। ये देखिए ये सैंडविच है। हम आपको सारी चीज़ें लास्ट में रख कर दिखाएंगे। और ये मुझे दो, मैं दिखाती हूँ। और ये है हॉट डॉग, देखिए। ये देखिए बर्गर, ये बर्गर है। चलो इसको ओपन करके देखते हैं। ओके, इसके अंदर है ब्लैक कलर की टिक्की जो मैंने आज तक कभी नहीं देखी। आई होप ये जली हुई ना हो, बस खानी तो। क्या है ये कैबेज, सॉरी गलत बोल दिया मैंने। जो भी हो, मैं क्या चाहता है। ये सारी चीज़ें इसमें जो भी डली है ना फ्रेंड्स, आपको कमेंट करनी है। मैंने गलती से बोल दिया कैबेज, अब वो पता नहीं है मुझे, ठीक है? सही भी हो सकता है और नहीं भी। जल्दी से इसको डाल के उसके अंदर दूसरी मिला। चलो दूसरी है। अब इसे साइड ये में हमारी आइसक्रीम, ये स्टिक आइसक्रीम, सॉरी। क्या है गाइस, दिखाओ मुझे क्या है ये। एक्चुअली आइसक्रीम ही लगती है मुझे, आइसक्रीम ही है ये देखिए। देखो ये आइसक्रीम है। ये स्टिक आइसक्रीम, दिखाओ मुझे दो। ये हमारी स्टिक आइसक्रीम। ओके, अब हम इसको आपको स्क्रीनशॉट दिखाते हैं। ओके सो फ्रेंड्स, ये सब चीज़ें आई हैं। ये मतलब वो इरेजर सेट का है और ये ब्रश है। अब मैं आपको ये एक एक करके दिखा देती हूँ। तो ये है फ्रेंड्स कप आइसक्रीम, आप अच्छे से देख लें, मैं थोड़ा पास से दिखा रही हूँ। और ये क्या चीज़ है हमें नहीं पता, आप कमेंट करके जरूर बताएं। हाँ, मुझे तो ये आइसक्रीम ही लग रही है, क्योंकि यहाँ पे ये थोड़ी सी वो बटर स्कॉच ऐसा कुछ आता है ना वो, और यहाँ पे ये स्ट्रॉबेरी वेनिला आइसक्रीम, ठीक है। पर हमें तो ये आइसक्रीम लग रही है। ये स्टिक आइसक्रीम है और ये भी आइसक्रीम ही लग रही है मुझे तो। और ये हमारी स्टिक आइसक्रीम, और ये फ्रेंड्स हमारा सैंडविच।
और अभी रुको वेदी, ये सैंडविच है हमारा और ये हमारा हॉट डॉग। और आपने इसको दिखाया लास्ट चीज है हमारे बर्गर। और ग्लास भी दिखा दो। आप आराम से देखो, बर्गर के मजे लीजिए फ्रेंड्स, खाइए। मुझे दिखा दो। और ये ब्रश। ओके फ्रेंड्स, बाय। वेदी तो ये नहीं, ये वही वीडियो है। तो ये वेदित का है बेसबॉल मतलब होने वाला। और वैसे मुझे दो ये, सॉरी वेदित, मुझे तो दीदी को खोलने दो, है ना? हाँ दोनों कर लो, दोनों कर लो, लड़ाई मत करो। अरे दोनों लड़ जाते हैं यार छोटी छोटी बातों पे। ओके देख ओके वेदी बोलो, ये दिखाओ, ये फ्रेंड्स को निकालो पहले। तो ये ना पहले इसको निकालो शू से। हाँ पहले इसको निकालो ना। इसे निकालो। ओह माय गुडनेस। फाड़ दो इसे। ये आराम से, ये बहुत लंबी वीडियो है तो हमें बहुत जल्दी जल्दी करना पड़ेगा। अरे आराम से करो भाई। वो सब यहाँ से फाड़ के दिखाते हैं। ओके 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 आराम से। चलो अब दो, अब दिखाने दो। ये देखिए बोल, ये हमारी जूते पता नहीं क्या बोलते हैं इसे, बास फुटबॉल, सॉरी ये हमारी फुटबॉल है। देखिए ये फुटबॉल, ये लो आपकी फुटबॉल। और मैं शूज दिखाओ, शूज एक ही है। ये ली शूज है हाँ हमारे इधर रख दो। ये हमारी दो शूज हैं। एक फर्स्ट ये है और सेकंड ये हमारा बैडमिंटन दिखा देना वासु, ये दिखाओ। और ये है बैडमिंटन, इनसे खेल सकते हैं। सो ये चीज़ें थी और ये सब चीज़ें हैं। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय करो। बाय बाय। ओके बाय।